हेलो दोस्तों, मेरा नाम है राहुल और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल राहुल हैंड्सक्राफ्ट। तो दोस्तों, आज मैं बताने वाला हूँ मोबाइल के चार्जिंग जैक को उठाते कैसे। ये वो मशीन है जिससे हम जैक को उठाएंगे और लगाएंगे दोस्तों। तो दोस्तों, ये वो मोबाइल है जिसका हम चार्जिंग जैक बदलेंगे। तो इसको दोस्तों हम इजी तरह से ओपन करेंगे पहले। और इसके सारे स्क्रू खोल देंगे स्क्रू ड्राइवर की मदद से। किट निकाल लेंगे दोस्तों। निकल नहीं रहा दोस्तों ऐसे। इस तरह से दोस्तों। और सबसे पहले पत्ता उठा लेंगे हम लोग। मशीन से जब हीट करेंगे तो जल जाएगा। तो दोस्तों और सबसे पहले हमें पेस्ट लगाएंगे। लग गए हैं। तो दोस्तों, हम इसके मदद से ये उठाएंगे जैक और फिर लगाएंगे इसी की मदद से। ऐसे कुछ हीट करते हैं दोस्तों पहले। ये इजी तरह से निकल गया दोस्तों। थोड़ा पेट्रोल लेके वॉश कर देंगे, जो कचरा है निकल जाए दोस्तों। तो ये वो जैक है जिसको हमें लगाना है। ये पेस्ट हम लोग लगाएंगे यहाँ पर। सबसे पहले पेस्ट लगाएंगे। फिर इसके बाद आराम से रखेंगे इसको दोस्तों। फिर इस मशीन से हीट करेंगे। साढ़े 300 वोल्टेज पे हीट करेंगे दोस्तों। 350 वोल्टेज पे को ये लग गया दोस्तों, कंप्लीट है। अब हम इसको चार्ज में लगाएंगे। ये दिख रहा है दोस्तों। अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें और साथ में सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस ज़रूर कीजिए ताकि मेरी नई वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंचे आप लोगों के पास।